दोस्तों, अगर आपके आसपास कोई बहुत तेज खर्राटे लेता हो तब तो आप बड़े इरिटेट होते होंगे। पर कभी आपने सोचा है कि अधिकतर लोग खर्राटे क्यों लेते हैं? चलिए हम आपको बताते हैं। असल में खर्राटे लेने के दौरान एक कर्कश आवाज निकलती है। ऐसा तब होता है जब सांस लेने के दौरान हवा का फ्लो गले में स्थित ऊतकों में वाइब्रेशन पैदा करता है। जब आप गहरी नींद में सोते हैं तब आपके मुंह, जीभ और गले की मसल्स को आराम मिलता है। उस दौरान गले के ऊतक इतने ढीले हो जाते हैं कि वो एक तरह से एयर फ्लो को ब्लॉक करने लगते हैं और इसी वजह से वाइब्रेशन होने लगता है। दोस्तों, एयर पाइप जितना ब्लॉक होता है, एयर फ्लो का प्रेशर भी उतना ही बढ़ जाता है और ये ऊतकों के वाइब्रेशन को बढ़ाता है, जिसकी वजह से खर्राटे की आवाज जोर जोर से आने लगती है। दोस्तों, ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।